आज के इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल का आवाज़ कैसे 10 गुना बढ़ा सकते हैं। अगर आपके मोबाइल में आवाज़ कम सुनाई दे रहा है तो आप अपने आवाज़ को कैसे ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में आपको बताते हैं कि कैसे आप अपने मोबाइल के आवाज़ को ज़्यादा बढ़ाएंगे। और जैसे नए मोबाइल होते हैं और उसमें नए मोबाइल में साफ जो आवाज़ सुनाई देता है और ज़्यादा सुनाई देता है, ठीक उसी प्रकार आपके मोबाइल में भी आवाज़ अच्छा से सुनाई देगा और ज़्यादा आवाज़ सुनाई देगा। आप उसे बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में आपको बताते हैं कि कैसे आप अपने मोबाइल के आवाज़ को 10 गुना बढ़ाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के आवाज़ बढ़ाना है। तो जैसे ऊपर से आप डाटा ऐसे स्क्रॉल करते हैं, ओपन करते हैं, खोलते हैं और नेट चलाते हैं, ठीक उसी प्रकार आपको ऐसे ऊपर से स्क्रॉल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा स्पीकर की ऑप्शन और इसी में लिखा होगा वाइब्रेट, ठीक है, वाइब्रेशन के ऑप्शन की तरह कुछ लिखा है। तो आप यहाँ से जब इस पर प्रेस करेंगे उसके बाद सेटिंग में आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा वॉल्यूम का, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं आवाज़ बढ़ाने वाला है रिंगटोन का, मीडिया का, नोटिफिकेशन का, सिस्टम का। तो रिंगटोन ये जब फ़ोन आता है तो आवाज़ नहीं सुनाई देता है, या बात जब करते हैं आवाज़ नहीं सुनाई देता है, तो आप उस समय ये बढ़ा सकते हैं। ऊपर वाले जो रिंगटोन के ऑप्शन है इसको बढ़ा सकते हैं और इसे कम भी कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे इससे बाहर आ जाना है, ठीक है, और बाहर आने के सेटिंग को ओपन करना है, ठीक है। यहाँ से आप आसानी से बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। तो आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, देख सकते हैं। इसी प्रकार आपके फ़ोन में होगा तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। तो हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन है रिंगटोन का, उसके जस्ट नीचे है वॉल्यूम का ऑप्शन VOLUME, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक करना है वॉल्यूम पर और इसका आवाज़ बढ़ाना है। तो यहाँ पे हम बढ़ाएंगे आवाज़ इसका और थोड़ा सा बढ़ाएंगे। उसके बाद मीडिया का आवाज़ बढ़ाएंगे, उसके बाद नोटिफिकेशन का आवाज़ बढ़ाएंगे और सिस्टम का, और इधर से हम बाहर आ जाएंगे, ठीक है। और इतना करने के बाद आपका मोबाइल अच्छा तरीक़ा से आवाज़ देगा और कहीं बात करेंगे तो भी अच्छा आवाज़ देगा और कहीं से फ़ोन आएगा तब भी आवाज़ अच्छा देगा और सुनाई भी देगा और आपके मोबाइल में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और दूसरा तरीका ये है कि आप अपने मोबाइल के जो स्पीकर है उसको क्या करना है कि आपको एक सुई के मदद से उसमें का जो धूलकण लगा होगा उसे निकाल दीजिएगा, ठीक है। और आप उसे निकाल देंगे उसके बाद स्पीकर आवाज़ भी अच्छा से करेगा, घर घर आएगा नहीं। जैसे कि कई सारे फ़ोन में घर घर आता है, बजता है, तो आपके फ़ोन के जो स्पीकर है जिसमें गर्दा उर्दा लग जाता है तो घर घर आता है, ठीक है। तो इससे घर घर आएगा नहीं, आवाज़ क्लियर आएगा। ये तरीका हो गया, ठीक है। तो ये तरीका है, ये काफ़ी आसान है, आप इस प्रकार से अप्लाई कीजिए, आपका आवाज़ मोबाइल का ज़रूर बढ़ेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू। और वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और साथ में सब्सक्राइब कीजिए।